Coronavirus is spreading. I should wash my hands. It's good. यार हाथ गंदे हो गए क्या करूं? जाके धो लूं? नहीं, पेपर सीन निकल जाएगा मेरा। एक काम करता हूं। नहीं नहीं, आगे करूंगा तो मुझे थोड़ा सीधा न जाएगा। अब सही है। थोड़ा पीछे लगेगा, पीछे खत्म हो जाएगा। इस बगैर को तमीज भी नहीं है चीख मारने की। जाके इसको देख के आता हूँ। क्या बाबा जी? जहां से तमीज नहीं है चीख मारने की। साथ वाले कमरे में सोया हुआ हूं मैं। तमीज से चीख मारा कर बगैर इंसान। मैं बड़ा हूं, मेरी खैर है, तू तमीज सीख।